मैं हर किसी को कहता हूँ यार अपनी जिंदगी में ना 30 साल की उम्र तक सिर्फ घिसाई करो, बहुत इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो। 30 साल तक ये सोचो ही नहीं कि आप कितने घंटे सोए, कितने घंटे नहीं सोए, क्योंकि आप यंग हैं, आप यंग हैं और आप अफोर्ड कर सकते हैं, आपकी बॉडी अफोर्ड कर सकती है वो सारे टॉर्चर को। 30 साल की उम्र तक अगर आपने अपने आप को आग में झोंक दिया, फिर जिंदगी जो है आपको संभाल लेगी उसके बाद। हर